गले में खराश और सूखी खांसी ने परेशान कर रखा है तो ये आयुर्वेदिक उपाय जरूर आजमाएं। दिन में 2 बार 1 चुटकी हल्दी और थोड़ा सा शहद गुनगुने पानी में मिला के लेने से गला तुरंत साफ होता है। दूसरा मैं बताऊं, मुलेठी की छोटी सी टुकड़ी को दिन भर चूसते रहने से सूखी खांसी शांत होती है। और लास्ट तीसरा मैं बता रहा हूँ, तुलसी और अदरक की चाय पीने से गले में तुरंत आराम मिलता है और खांसी में भी आराम देखने को मिलता है। ऐसे और घरेलू उपायों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।